Hello guys, welcome to Study Curiosity. Last day we had discussed about Project Elephant and today we will going to discuss one horn rhino project and Project Snow Leopard. Project Snow Leopard was launched in January 2009 in 5 states of Northern Himalayas, and Project One Horn Rhino is an initiative to increase the rhino population in Assam, and it was launched by Department of Environment and Forest, Assam Government and Bodo Autonomous Council of Assam. So the course was presented by me, Satendra Kumar Pandit. This is a brief introduction about myself. I did my B.Tech in Electronics and Communication Engineering, cracked NDA 3 times, also recommended from 20 SSB Board Bhopal. I am a co-founder of BookCuriosity.com, and recently we have launched a new platform for you guys, especially for your preparation. Here you will find all the related studies materials, video lectures, all the books, e-books. So please go and visit study.bookcuriosity.com because it's a very useful site for you guys. So let's get started. So one horn rhino. It is an Indian Rhino Vision 2020. ये क्या है, इंडिया का राइनो विजन 2020 है, एंड इट वाज इंप्लीमेंटेड बाय डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट असम विद द बोडो ऑटोनोमस काउंसिल एज एन एक्टिव पार्टनर. सो यू हैव टू रिमेंबर दैट द नेम ऑफ टू डिपार्टमेंट विच एक्टिवली पार्टिसिपेटेड टू इंप्लीमेंट द इंडिया राइनो विजन 2020, एंड द डिपार्टमेंट वॉज एंड डिपार्टमेंट इज डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट एंड Forest Assam with the Bodo Autonomous Council as an active partner. And this program is also supported worldwide, and it is also supported by WWF, World Wildlife Fund India, WWF Areas, Asian Rhino and Elephant Action Strategy Program, and International Rhino Foundation IRF. And its aim is to save the rhino scampagon of geological institution worldwide and a number of local NGO. That means here the main bodies are Department of Environment and Forest Assam and Bodo Autonomous Council, which together are responsible for implementation of Indian Rhino Vision 2020. And the program is also supported by World Wildlife Fund India, WWF Areas, Asian Rhino and Elephant Action Strategy, International Rhino Foundation, Save Rhino Scampagon of Geological Institution Worldwide, and a number of local NGOs. So you have to remember only two things, that it is an Indian vision, Rhino Vision 2020, and it is implemented by Department of Environment and Forest Assam with the Bodo Autonomous Council. And you have to also remember that the supporting members, those supporting member kaun the, WWF India, WWF Areas, and Asian Rhino and Elephant Action Strategy Program, International Rhino Foundation, local NGO also. And the vision of this program is to increase the total rhino foundation in Assam from about 2000 to 3000 by the year 2020. और इसका विजन क्या था, इसका विजन था कि टोटल राइनो फाउंडेशन जो है उसको 2000 से 3000 2020 आते इंक्रीज किया जाए, एंड टू इंश्योर दैट दीज राइनोज आर डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर एटलीस्ट 7 प्रोटेक्टेड एरिया. सो आपको यह ध्यान में रखना है कि 7 प्रोटेक्टेड एरियाज में इन राइनो को, जो 2000 से 3000 राइनो फाउंडेशन इंक्रीज होंगे और राइनो के पॉपुलेशन को जो इंक्रीज होगा वो 7 प्रोटेक्टेड एरियाज में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा फॉर लॉन्ग टर्म वायबिलिटी ऑफ वन हॉर्न राइनो पॉपुलेशन. सो आपको रिमेंबर यहाँ पे रखना है, वन हॉर्न राइनो में इंडियन राइनो विजन 2020 है, एंड इट इज इम्प्लीमेंटेड बाय डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट असम विद द बोडो ऑटोनोमस काउंसिल एज एन एक्टिव पार्टनर, एंड
its vision of this program is to increase the total rhino foundation in Assam from 2000 to 3000 by the end of the year 2020 and the ensure that these rhinos are distributed over at least 7 protected areas. So aapko ye dhyan mein rakhna hai. And translocation are the backbone of Indian Rhino Vision 2020 program. Translocation matlab kya ki jo hum log distribute karenge 7 protected areas mein, matlab ek jagah ke rhino ko dusre jagah pe hum log bhejenge, that means wahi hota hai translocation, matlab ek jagah ke saman ko dusre jagah pe bhejna, translocate karna. Isi tarah se rhino ko bhi hum log ek प्रोटेक्टेड एरिया से दूसरे प्रोटेक्टेड एरिया में रखेंगे ताकि उनकी पॉपुलेशन को इंक्रीज हो जाए. सो ट्रांसलोकेशन आर द बैकबोन ऑफ इंडियन राइनो विजन 2020 प्रोग्राम. सो यू हैव टू रिमेंबर. एंड मन्नास नेशनल पार्क, आपको ये ध्यान में रखना है क्योंकि मैंने रेड कलर से इसे हाईलाइट भी किया है. मन्नास नेशनल पार्क वॉज सिलेक्टेड एज फर्स्ट साइट फॉर ट्रांसलोकेशन ऑफ राइनोस. जो मन्नास नेशनल पार्क है, मन्नास नेशनल पार्क ये वॉज सिलेक्टेड फॉर द फर्स्ट साइट फॉर द ट्रांसलोकेशन ऑफ राइनो. ट्रांसलोकेटिंग राइनो विल हेल्प टू क्रिएट वायबल पॉपुलेशन ऑफ दिस थ्रेटेंड स्पीसीज. और जो ट्रांसलोकेटिंग करेंगे हम लोग एक राइनो को दूसरे प्रोटेक्टेड एरियाज में, एक प्रोटेक्टेड एरिया से दूसरे प्रोटेक्टेड एरियाज में जब हम लोग भेजेंगे तो ये क्या होगा, इट विल हेल्प टू क्रिएट अ वायबल पॉपुलेशन ऑफ दिस थ्रेटेंड स्पीसीज. मतलब क्योंकि इसकी जनसंख्या धीरे धीरे कम हो रही है, सो हम एक प्रोटेक्टेड एरिया से दूसरे प्रोटेक्टेड एरियाज में यदि इनको ट्रांसलोकेट करें तो धीरे धीरे इनकी पॉपुलेशन बढ़ सकती है. सो ट्रांसलोकेशन आपको ध्यान में रखना है कि बैकबोन है इंडियन राइनो विजन का. एंड मन्नास नेशनल पार्क वॉज सिलेक्टेड एज द फर्स्ट साइट फॉर ट्रांसलोकेशन ऑफ राइनोज. सो दिस इज अ जस्ट ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट प्रोजेक्ट राइनो एंड इट इज सफिशियंट फॉर योर एग्जामिनेशन. एंड इफ यू वॉन्ट टू रीड फर्दर, I don't think that it will required, but you can follow the Shankar IAS environment and ecology by Shankar IAS academy. So now you can see, now we will going to start project snow leopard. Here in this picture you can see the snow leopard, and the program was launched in January 2009 in the high altitude areas, जनरली इन हिमालयज, इन 5 स्टेट्स, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम. सो जहाँ पे स्नो लियोपार्ड पाया जाता है, मतलब जो बर्फ में, एक तरीका से ये देखने में आपको चीता जैसा लग रहा है, सो ये बर्फ में ही होते हैं. इट इज हाईली इंडेंजर्ड स्पीसीज, आपको ध्यान में रखना है कि एक हाईली इंडेंजर्ड स्पीसीज है और ये सबसे ज़्यादा चाइना में पाया जाता है, एंड देन फॉलोड बाय मंगोलिया एंड इंडिया. सो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है, और SSC में ही इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कब ये लॉन्च हुआ था, कौन सा प्रोजेक्ट. यदि आप मेरे पिछले वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप ज़रूर जाइए और देखिए, क्योंकि दैट आर वेरी हेल्पफुल फॉर योर एग्जामिनेशन. एंड प्रोजेक्ट स्नो लियोपार्ड, आई हैव ऑलरेडी स्पोकन, इट वॉज लॉन्च इन जनवरी 2009. स्नो लियोपार्ड मीन्स द मिस्टिकल अफेक्स प्रेडेटर, ये इसको द मिस्टिकल अफेक्स प्रेडेटर भी कहा जाता है. एंड इट इज हाईली इंडेंजर्ड स्पीसीज, जो रेड मार्क मैंने किए हैं, रेड कलर से हाईलाइट किया, वो आपको ध्यान में रखना है. एंड इट इज अ ग्लोबली इंडेंजर्ड स्पीसीज. एंड डिस्ट्रीब्यूशन इन इंडिया क्या है, ये कहाँ इंडिया में पाया जाता है, इन इंडियन हिमालयज में पाए जाते हैं. हाई एल्टीट्यूड एरिया लोकेटेड अबव द फॉरेस्ट, मतलब फॉरेस्ट से भी ऊपर जो एरिया है, दैट जनरली 3000 मीटर से ऊपर वाले हिमालय के रेंजों में ये स्नो लियोपार्ड पाए जाते हैं. एंड इन 5 हिमालयन स्टेट में ही ये पाए जाते हैं, इंडिया के 5 हिमालयन स्टेट्स में ही पाए जाते हैं, और वो क्या है, J&K, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम एंड अरुणाचल प्रदेश. ये आपको ध्यान में रखना है. मोस्ट स्नो लियोपार्ड फाउंड इन चाइना फॉलोड बाय मंगोलिया एंड इंडिया. इन इंडिया पॉपुलेशन बिटवीन 400 to 700, बट दिस इज नॉट अ प्रिसाइज डाटा. ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि इंडिया में स्नो लियोपार्ड की जनसंख्या 400 से 700 के बीच में है, लेकिन इट इज नॉट अ प्रिसाइज डाटा. एंड द प्रोजेक्ट इज एन इंडियन इनिशिएटिव फॉर द स्ट्रेंथनिंग वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन इन द हिमालयज हाई एल्टीट्यूड. और इस प्रोजेक्ट का मेन एम, ऑब्जेक्टिव है कि
जो स्नो लियोपार्ड है वो हिमालय के हाई एल्टीट्यूड में पाए जाते हैं, उनको कंजर्व करना है। सो प्रोजेक्ट इज एन इंडियन इनिशिएटिव, ये सोल इंडियन इनिशिएटिव है फॉर स्ट्रेंथिंग द वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन इन हिमालय हाई एल्टीट्यूड। सो आई थिंक इट इज क्लियर, एंड इन नेक्स्ट वीडियो आई विल टॉक अबाउट WPA 1972, दैट मीन्स वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्टेड एरियाज एक्ट 1972, और प्रोजेक्ट वल्चर के बारे में हम लोग बात करेंगे, गंगेश डॉल्फिन के बारे में बात करेंगे, एंड और भी दो चार वीडियो में ये सीरीज कंप्लीट हो जाएगी। सो थैंक यू फॉर लिसनिंग एंड वॉचिंग, एंड प्लीज़ प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब आवर चैनल बिकॉज इट्स रियली इम्पॉर्टेंट फॉर अस, एंड प्लीज़ इंटरेक्ट विद अस बिकॉज इट्स वेरी हेल्पफुल फॉर अस दैट वी आर मेकिंग अ गुड वीडियोज। इफ यू विल नॉट इंटरेक्ट विथ अस देन इट इज यूजलेस। सो प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब आवर चैनल, एंड थैंक यू।